हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम इन अवर ज्योग्राफी क्लास। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 6, जियोमॉर्फिक प्रोसेस। जियोमॉर्फिक प्रोसेस, जियो मींस अर्थ, मॉर्फिक मींस चेंजेस, इट मींस इन दिस चैप्टर वी आर स्टडिंग अबाउट द प्रोसेस व्हिच इज एप्लीकेबल फॉर द चेंजेस ऑफ द अर्थ सरफेस। हमारे अर्थ के सरफेस पर डिफरेंट तरीके के चेंजेस आते हैं। कैसे चेंजेस? इसके फिजियोग्राफी में डिफरेंशिएशन आता है। तो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि वो कौन से प्रोसेसेस हैं जो कि जियोमॉर्फिक अर्थ में चेंजेस लेकर के आते हैं, ठीक है, इसके स्ट्रक्चर में बदलाव लेके आते हैं। सो स्टूडेंट, नाउ वी आर वेरी मच अवेयर अबाउट द evolution of earth, when the earth born, what kind of system the earth is having, how many layers are present inside the earth, what is volcano, what is earthquake, how they are affected the earth surface, entire thing, right? So let me begin this chapter with the question, why is the surface of the earth uneven? We know that the earth surface, and we are very much familiar about the different physiographic feature of earth. What kind of physiography? We are having mountainous areas, plateau region, plain areas, and so many other structure. So what are the basic reason behind these uneven distribution of the physiography? Let us examine, let us find out the reasons behind the uneven structure of the earth, right? So, the student, we know that our earth crust is dynamic. Crust, you are very much familiar about the different structure of the earth. And now you know the information regarding the earth and interior, that the outer layer of the earth is called crust, the middle layer is called mantle, and the inner layer is called core. And what I am saying here, the earth crust is dynamic. Why? So, what are the reason behind the dynamism of the earth crust? Student, earth crust is dynamic means earth crust having the movement. It moves vertically and horizontally. But here, what are the reason of the vertical or horizontal movement? I think you know in our previous unit, you very much understanding the situation of the earth interior and you having the information about tectonic plates. Our earth is formed over the tectonic plates and these tectonic plates having the motion. They are having the movement. We are very much familiar now about what? About the motion of the tectonic plate, convergent, divergent, transform, entire these things, right? So, of course, it moved a bit faster in the past. These earth crust is moving. It very much moved in the past, very high rate of the movement, very high speed. But later on, after passing the time, now, the movement is slow. The rate of movement is decreasing. The differences in the internal forces operating from within the earth, which build up the crust, have been responsible for the variation of the outer surface of the crust. Right? अब तो आप सभी जान चुके हैं कि अर्थ के क्रस्ट में बनने में जिसका हाथ है वो सारा इंटरनल फोर्सेस का हाथ है। इंटरनल फोर्सेस की वजह से अर्थ का क्रस्ट बिल्डअप हुआ है और अर्थ के क्रस्ट बनने के बाद से लेकर के अर्थ के सरफेस पर जो भी ये अनइवन पैटर्न ऑफ फिजियोग्राफी है, जो भी स्ट्रक्चर है, उनमें जो भी कंटिन्यूसली चेंजेस आ रहे हैं, वो सारे चेंजेस किसके रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स हैं? ऑफकोर्स इंडोजेनिक प्रोसेसेस के। इट मीन्स दीज डिफ्रेंशिएशन अकर ड्यू टू द इंटरनल फोर्सेस. And these forces are responsible
for the variation in the outer surface of the crust as well, right? Student, the Earth's surface is being continuously subjected to external forces induced basically by the energy. अब ये जो अर्थ का सरफेस है इसमें सिर्फ इंडोजेनिक प्रोसेसेस का ही हाथ नहीं है बल्कि ऑफ कोर्स कुछ एक्सोजेनिक प्रोसेसेस भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और उनमें से खास तौर से सबसे ज्यादा फोर्स लगता है सनलाइट का. सोलर एनर्जी इज वेरी मच रिस्पॉन्सिबल, राइट? बाद में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से सोलर एनर्जी रिस्पॉन्सिबल है अर्थ के सरफेस के फॉर्मेशन में चेंजेस लाने के लिए. स्टूडेंट, द इंटरनल फोर्सेस आर स्टिल एक्टिव दो विद डिफरेंट इंटेंसिटीज. आज भी इंटरनल फोर्सेस, ऐसा नहीं था कि सारे चेंजेस पास्ट टाइम में होते थे. ऑफ कोर्स आज भी ये फोर्सेस उतने ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उतने ही ज्यादा कंटिन्यूस भी है और उनके कंटिन्यूसली जो मूवमेंट है उसका असर आज भी अर्थ के सरफेस पर हो रहा है. ये अलग बात है कि ये असर क्योंकि इनके इंटेंसिटीज चेंज हैं तो उस चेंजेबल इंटेंसिटी के कारण डिफरेंशिएटिव असर नजर आता है. इट मींस द अर्थ सरफेस इज बीइंग कंटिन्यूसली सब्जेक्टेड बाय एक्सटर्नल फोर्सेस ओरिजिनेटिंग विद इन द अर्थ एटमोस्फियर एंड बाय इंटरनल फोर्सेस फ्रॉम विद इन द अर्थ, राइट? The external forces are also known as exogenic forces. बाहर से लगने वाला जो फोर्स होता है उसको exogenic और अंदर से अप्लाई होने वाले फोर्स को endogenic कहते हैं. क्लियर? समझ आ गई बात आपको? बाहर से लगने वाला फोर्स exogenic और अंदर से लगने वाला फोर्स endogenic कहलाता है. The action of exogenic forces result in bearing down. ये एक्सोजेनिक फोर्सेस की वजह से अर्थ के सरफेस पर होता है एक प्रोसेस जिसे हम वेयरिंग डाउन कहते हैं या फिर इसे हम डिग्रेडेशन भी कह सकते हैं. एंड इफ द मोशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द फिलिंग अप ऑफ द बेसिन देन द फिलिंग अप प्रोसेस इज कॉल्ड अग्रेडेशन. यानी कि किसी चीज को तोड़ना डिग्रेडेशन और किसी चीज को भरना, टूटे हुए को वापस सही करना अग्रेडेशन कहलाता है. क्लियर? राइट? द फिनोमेना ऑफ वियरिंग डाउन ऑफ रिलीफ वेरिएशन ऑफ द अर्थ सरफेस थ्रू द इरोजन. अगर अर्थ सरफेस पर इरोजन की वजह से वियरिंग डाउन यानी कि डिग्रेडेशन हो रहा है तो उस प्रोसेस को कहते हैं ग्रेडेशन. क्लियर? क्या कहा मैंने? वो फिनोमेना, किसका फिनोमेना? वियरिंग डाउन का. किसके वियरिंग डाउन का? रिलीफ फीचर के. रिलीफ फीचर्स में अगर वियरिंग डाउन होता है यानी कि कोई चीज टूटती फूटती है उसमें चेंजेस अकर होते हैं तो वो सारा चेंज इरोजन की वजह से हो रहा है. इरोजनल चेंजेस को ग्रेडेशन के नाम से जानते हैं. ये बात हमने किसके बारे में की? एक्सोजेनिक प्रोसेसेस के बारे में. नाउ एंडोजेनिक प्रोसेस. The endogenic forces continuously elevate or build up. Endogenic process लगातार elevate करते हैं यानी कि चीजों को ऊंचा उठाते हैं या फिर build up करते हैं, कोई नए part को develop करते हैं earth के surface पर. Exogenic process fails to even out the relief variations on of the earth surface. So variation remain as long as opposing action of exogenic एंड एंडोजेनिक फोर्सेस कंटिन्यू. अब ऐसा नहीं है कि एंडोजेनिक प्रोसेस जो है बहुत ज्यादा अप्लाई हो रहा है, एप्लीकेबल हो रहा है तो लगातार एलिवेशन होता जा रहा है. नहीं, बल्कि एंडोजेनिक प्रोसेस और एक्सोजेनिक प्रोसेस दोनों लगातार कंटिन्यूटी में वर्क कर रहे हैं, इसीलिए एलिवेशन भी हो रहा है यानी कि अग्रेडेशन भी हो रहा है और डिग्रेडेशन भी हो रहा है. सो इन जनरल टर्म्स एंडोजेनिक प्रोसेस और एंडोजेनिक फोर्सेज आर मेनली लैंड बिल्डिंग forces and the exogenic process are mainly land wearing forces, right? Endogenic process को हम लोग general term में land building process कह सकते हैं क्योंकि इसमें नए land का evolution होता है, जबकि exogenic process wearing down, degradation के लिए responsible force है. Student, the surface of the earth is sensitive.
absolutely right, and human depend on it for their sustenance. अपने survival के लिए human को, और ना सिर्फ human को ही बल्कि हर living creature को इसी surface पर survive करना होता है. So it is essential to understand its nature in order to use it effectively. अब क्योंकि हमारा survival इस outer layer पर यानी कि surface पर है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है ये समझना कि हम इसको बिना नुकसान पहुंचाए, बिना किसी डिस्टरबेंस के नेचर को कितना किस तरीके से इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं ताकि एक बैलेंस बना रहे एंड डिमिनिशिंग इट्स पोटेंशियल फॉर द फ्यूचर. और इस तरीके से इनका यूज करें कि फ्यूचर के लिए भी वो पोटेंशियल बरकरार रहे. सो स्टूडेंट्स, ऑलमोस्ट ऑल ऑर्गेनिजम्स कॉन्ट्रीब्यूट टू सस्टेन द अर्थ एनवायरमेंट. Human have caused extensive damage to the environment through overuse of resources. अब ये सब बात तो हमें पता है, हम समझते भी हैं कि नेचर का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, वी गेटिंग ऑल काइंड ऑफ रिसोर्सेज बाय नेचर, बट nowadays, ड्यू टू द एक्सेसिव ग्रीड, ड्यू टू द फुलफिलमेंट ऑफ ग्रीड, वी आर यूजिंग हाई अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज एंड समटाइम वी आर वेस्टिंग द रिसोर्सेज. And due to this, we are causing the environmental pollution, environmental damage by the overuse of resources. Use we must, but must also leave it potential. इस्तेमाल करना जरूरी है, लेकिन potential enough बचे ताकि life sustainably चल सके, future के लिए बचा रहे. विदाउट एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन काम हो, इसके लिए ज़रूरी है कि यूटिलाइजेशन प्रॉपर मैनर में किया जाए. अंडरस्टूड? मोस्ट ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ हैड एंड हैज बीन शेप्ड ओवर वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ज़्यादातर जो सरफेस है अर्थ का, उसको बहुत लंबा प्रोसेस लगा है बेटा, कई युग लगे हैं बनने में. And because of its use and misuse by human, its potential is being diminished at a fast rate. और आजकल use या misuse कुछ भी कह लो, इसकी वजह से इसका potential जो है वो धीरे धीरे less होता जा रहा है. If the processes which shaped and are shaping the surface of the earth into varieties of forms and the nature of material of which it is composed of are understood, precautions can be taken to minimize the detrimental effect of human uses and to preserve it for prosperity. तो क्यों समझना है हमें अर्थ को? अगर हम अर्थ के शेप को, इसके स्ट्रक्चर को अच्छे से समझ जाएं, इस प्रोसेसेस को अच्छे से समझ जाएं, वैरायटी ऑफ लैंडफॉर्म क्यों है और उनका क्या यूटिलाइजेशन हमारे लाइफ में, नेचर क्यों इम्पॉर्टेंट है और ये किस तरीके से इतना अक्रेंस किए हुए है, इन सारी बातों को अगर हम अच्छे से समझ जाएं, तो ऑफ कोर्स प्रिकॉशंस अगर हम लें तो डेट्रीमेंटल इफेक्ट जो भी हैं ह्यूमन के यूज के कारण, उससे बचा जा सकता है और अपने नेशन को प्रॉस्पीरियस बनाया जा सकता है अगर हम लोग प्रिजर्व करना शुरू कर दें. होप गाइज अंडरस्टैंड द टर्म वेल. नाउ लेट्स मूव टू द टॉपिक, मेन टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस. So students, you would like to know the meaning of geomorphic process, right? The endogenic and exogenic forces causing physical stress and chemical action on earth material and bringing about changes in the configuration of surface of the earth are known as geomorphic process. Geomorphic process kya hota hai? Geomorphic process, endogenic और एक्सोजेनिक, इन दोनों प्रोसेसेस का कंबाइंड सिस्टम है जिसकी वजह से अर्थ के स्ट्रक्चर पर ड्यू टू द केमिकल, फिजिकल एंड अदर रिलेटिव फैक्टर द चेंजेस अकर. इट्स ब्रिंग्स द चेंजेस, ये प्रोसेसेस चेंजेस लेकर के आते हैं. तो अर्थ के सरफेस पर जो भी कॉन्फ़िगरेशन है, जो भी वैरायटी ऑफ लैंडफॉर्म है, जो भी सिस्टम है, उसमें चेंजेस अकर करना
किसकी वजह से? ड्यू टू द एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक प्रोसेसेस की वजह से इस एंटायर सिस्टम को कहते हैं जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस। ड्राई स्ट्रैफिज्म एंड वॉल्केनिज्म आर एंडोजेनिक जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस। ये दो एंडोजेनिक जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस हैं एंड दीज हैव ऑलरेडी बीन डिस्कस्ड इन द ब्रीफ इन द प्रीसीडिंग यूनिट। और इन दोनों के बारे में हमने काफी गहराई से अपने प्रीवियस यूनिट में, प्रीवियस चैप्टर्स में ऑलरेडी स्टडी किया हुआ है। नाउ विदरिंग, स्टूडेंट, विदरिंग, मास वेस्टिंग, इरोजन एंड डिपोजिशन, दे ऑल आर रिलेटेड विद द एक्सोजेनिक जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस एंड दीज एक्सोजेनिक प्रोसेसेस आर डील्ड इन दिस चैप्टर वेरी डिटेल। तो हम ये पूरा चैप्टर किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं एक्सोजेनिक प्रोसेसेस के बारे में। स्टूडेंट, एक्सोजेनिक एलिमेंट ऑफ नेचर लाइक वाटर, आइस, विंड, दे आर कॉल्ड द एजेंट ऑफ इरोजन। दे आर कैपेबल ऑफ एक्वायरिंग एंड ट्रांसपोर्टिंग अर्थ मटेरियल एंड इट कैन बी कॉल्ड जियोमॉर्फिक एजेंट। ये जो अर्थ, आइस है, विंड है, वाटर है, ये नेचर के एक्सोजेनिक एलिमेंट हैं और ये ट्रांसपोर्टेशन चेंजेस इस तरीके के वर्क कर सकते हैं, इसीलिए इन्हें कहा जाता है जियोमॉर्फिक एजेंट, क्योंकि ये स्ट्रक्चर चेंजेस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ओवरऑल जियोमॉर्फिक सिस्टम में चेंजेस अकर करते हैं। सो व्हेन दीज एलिमेंट ऑफ नेचर बिकम मोबाइल ड्यू टू ग्रेडियंट्स, दे रिमूव द मटेरियल। करते कैसे हैं? अगर ये एलिमेंट्स, इनको मोबिलिटी मिल जाए, मूवमेंट मिल जाए, मोशन मिल जाए ग्रेडियंट्स के कारण, तो ये मटेरियल को पहले रिमूव करते हैं, फिर उन्हें ट्रांसपोर्ट करते हैं और फिर उनका डिपोजिशन करना शुरू कर देते हैं लोअर लेवल पर। अंडरस्टूड? सो जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस एंड जियोमॉर्फिक एजेंट्स, स्पेशली एक्सोजेनिक, अनलेस स्टेटेड सेपरेटली एंड वन एंड द सेम, राइट? स्टूडेंट, अ प्रोसेस इज अ फोर्स अप्लाइड ऑन अर्थ मटेरियल अफेक्टिंग द सेम। एन एजेंट इज अ मोबाइल मीडियम लाइक रनिंग वाटर, मूविंग आइस, मासेस, विंड, वेव्स एंड करंट एक्सेट्रा, विच रिमूव्स, ट्रांसपोर्ट एंड डिपॉजिट्स अर्थ मटेरियल। रनिंग वाटर, ग्राउंड वाटर, ग्लेशियर, विंड, वेव्स एंड करंट एक्सेट्रा, दीज आर सम ऑफ द जियोमॉर्फिक एजेंट एंड दे कैन बी कॉल्ड जियोमॉर्फिक एजेंट्स। अंडरस्टूड? But a question arises here. Do you think it is essential to distinguish between geomorphic agent and geomorphic process? Yes, of course, it is necessary. Geomorphic agents and geomorphic processes, they both are differentiating. In geomorphic processes, both the system, exogenic and endogenic process occur. Whereas, geomorphic agents are the relative agent which is found above the earth surface. Understood? They are not having any connection with the endogenic processes. Student, gravity, besides being a directional force activating all downslope movement. Gravity ke bare mein sabne suna hai. In the earth interior, we are having a magnetic force and that particular magnetic force is called gravity. It's a attractive force which attracts the element towards the earth because gravity is present inside the earth, right? So, indirect gravitational stresses activate wave and tide induced currents and winds, and without gravity and gradients, agar ye do cheeze na ho, kya kya, gravity na ho aur gradients na ho, to there would be no mobility and hence no erosion. Transportation and deposition are possible. So, what it means? It means for every depositional or transportation element, these two factors are very much responsible. What these factors are? Gravity and gradients. Yani ki koi bhi movement ya transportation ya phir deposition ho raha hai, to uske piche do mahatvapurna cheeze hain. Ek hai gravity और एक है ग्रेडियंट। ग्रेविटी का मतलब होता है इनर फोर्स, इनर अट्रैक्टिव फोर्स, अ काइंड ऑफ मैग्नेटिक फोर्स जो अपनी तरफ चीजों को आकर्षित करती है। ग्रेडियंट का मतलब होता है स्लोप, ठीक है? स्लोप के कारण भी चीजें
अपनी जगह से दूसरी जगह पहुंचती है। सो ग्रेविटेशनल स्ट्रेसेस आर एन इम्पॉर्टेंट एज द अदर ज्योमॉर्फिक प्रोसेसेस। ग्रेविटी इज द फोर्स दैट इज कीपिंग अस इन कॉन्टेक्ट विद द सर्फेस एंड इट इज द फोर्स दैट स्विचेज ऑन द मूवमेंट ऑफ ऑल सर्फेस मटेरियल ऑन अर्थ। ग्रेविटी क्या है? ग्रेविटी एक ऐसा फोर्स है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसकी वजह से हम अर्थ पर स्विच्ड हैं, टिके हुए हैं, हमारे मूवमेंट को भी ये कंट्रोल करता है। न्यूटन ने अपना लॉ दिया था बेटा, यू ऑल आर अवेयर अबाउट द न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटी एंड अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटी एंटायर थिंग्स ऑल एलिमेंट्स आर कम टूवर्ड्स द ग्राउंड ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ ग्रेविटी। उन्होंने कहा था क्योंकि हमारे अर्थ के इंटीरियर में एक अट्रैक्टिंग फोर्स है जिसे नाम दिया ग्रेविटी, इसी ग्रेविटी के कारण चाहे आप कितने भी फोर्सफुली किसी चीज को उछालो या ऊपर से फेंको तो वो चीज ऊपर नहीं जाएगी बल्कि ग्रेविटी की वजह से नीचे चली जाएगी। अंडरस्टूड? सो ऑल द मूवमेंट आइदर विद इन द अर्थ और ऑन द अर्थ सरफेस ऑफ द अर्थ अकर ड्यू टू ग्रेडियंट्स। तो अब हम यहाँ पर एक बात और क्लियर कर लेते हैं कि सभी मूवमेंट चाहे वो अर्थ के इंटीरियर में हो चाहे सरफेस पर हो, ये सब ग्रेडियंट्स की वजह से होता है एंड मोस्टली फ्रॉम हाइयर लेवल टू लोअर लेवल और फ्रॉम हाइयर प्रेशर टू लोअर प्रेशर, राइट? सो द फर्स्ट प्रोसेस ऑफ ज्योमॉर्फिक प्रोसेस इज एंडोजेनिक प्रोसेस, अंदर से लगने वाला प्रोसेस। द एनर्जी एमिनेटिंग फ्रॉम विद इन द अर्थ सरफेस द मेन फोर्स बिहाइंड एंडोजेनिक ज्योमॉर्फिक प्रोसेसेस। एंडोजेनिक प्रोसेस यानी कि जो भी वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हो रहा है अर्थ के इंटीरियर में, ये सारा मूवमेंट किसका रिजल्ट है? ये रिजल्ट है अंदर से एमिनेट होने वाली एनर्जी। अंदर एक तरीके की एनर्जी है, जब वो रिलीज होने की कोशिश करती है तो अर्थ की जो भी टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, क्रस्ट वाला जो लेयर है, उसमें मूवमेंट आता है। तो स्टूडेंट, दिस एनर्जी इज मोस्टली जनरेटेड बाय रेडियो एक्टिविटी और ये एनर्जी जो है वो किसकी वजह से प्रेजेंट है? रेडियो एक्टिविटी की वजह से, और दूसरा रोटेशनल फोर्सेस की वजह से एंड टाइडल फ्रिक्शन की वजह से एंड ऑल्सो प्रीमॉर्डियल हीट फ्रॉम द ओरिजिन ऑफ द अर्थ। ये सारे वो रेफर्ड एलिमेंट हैं जो कि एंडोजेनिक प्रोसेस को फुलफिल करते हैं। सो दिस एनर्जी ड्यू टू जियोथर्मल ग्रेडियंट्स एंड हीट फ्लो फ्रॉम विद इन द इंड्यूसेस डायस्ट्रेफिज्म एंड वॉल्केनिज्म इन द लिथोस्फीयर। और इसी एनर्जी की वजह से अंदर का जो भी मटेरियल है वो वॉल्केनिज्म के जरिए लिथोस्फीयर से बाहर आने की कोशिश करता है। सो ड्यू टू द वेरिएशन इन जियोथर्मल ग्रेडियंट्स एंड हीट फ्लो फ्रॉम विद इन क्रस्टल थिकनेस एंड स्ट्रेंथ द एक्शन ऑफ एंडोजेनिक प्रोसेसेस आर नॉट यूनिफॉर्म। अब क्या है, हमारे पूरे के पूरे अर्थ में बहुत ही ज्यादा वेरिएशन है। ये वेरिएशन सिर्फ हम अर्थ के सरफेस पर बात नहीं कर रहे हैं, हमारे इंटरनल अर्थ में भी बहुत वेरिएशन है और ये वेरिएशन हमें जियोथर्मल ग्रेडियंट्स में भी मिलता है देखने को, क्रस्टल एरिया की थिकनेस में भी मिलता है। हमने बात की थी क्रस्ट 5 to 30 किलोमीटर तक है इसकी थिकनेस, यानी कि कॉन्टिनेंट पर इसकी थिकनेस कम और ओशियन पर थिकनेस ज्यादा होती है। ये सब चीजें हमने डिस्कस की हैं और इन सब की वजह से यही वो वजह है कि एंडोजेनिक फोर्सेस हर जगह एक इक्वल रेट पर नहीं चलते। टेक्टोनिकली सिस्टम अनइवन है, क्रस्टल सरफेस पर सारा मूवमेंट अनइवन है। सो होप यू गाइस अंडरस्टैंड दीज टॉपिक्स वेल। टुमारो वी विल डिस्कस अबाउट डायस्ट्रेफिज्म। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, सी यू, हैव अ नाइस डे।